सूखी खांसी हो जाए तो शहद और लौंग अच्छा उपाय है। आप करीब 7 से 8 लौंग लेकर उसे गर्म तवे पर हल्का भून लें। लौंग जब ठंडी हो जाए तो उसे पीस लें और पाउडर जैसा बना लें। इसे कटोरी में डालें, 3 से 4 चम्मच शहद मिक्स कर लें। इसे गर्म तवे पर रखकर हल्का गर्म करें। अब सुबह, शाम और दोपहर 1-1 चम्मच इसका सेवन करना है। इससे खांसी में तुरंत आराम मिल जाएगा। 2 से 3 दिन खाने से ही आपको फर्क नजर आने लगेगा। ध्यान रखें कि इसका सेवन करने के बाद आपको आधे घंटे तक पानी या कुछ खाना पीना नहीं है।